कैसा हुआ है? बढ़िया टाइपिंग हुआ। क्या स्टॉक बन रहा था इसको टाइपिंग का हाँ, टाइपिंग एवरेज 1700 तक लड़के पहुंच पा रहे हैं ज़्यादा। 1700 तक। हाँ। कितने दिन से टाइपिंग कर रहे थे? हम तो 1 महीने से टाइपिंग कर रहे थे। 1 महीने से? हाँ। केवल 1 महीने से? हाँ। अच्छा, कीबोर्ड आपका नॉर्मल था? नहीं, कीबोर्ड बहुत हार्ड था। तो बदलवाए नहीं? बदलवाया लेकिन फिर हार्ड मिला हमको। फिर बदलवाना चाहिए था। नहीं तो नहीं मिल पाया ना फिर। क्योंकि बहुत सारे बच्चों का हार्ड कीबोर्ड के मेरा भी वही हुआ, मेरे हार्ड की वजह से मेरा 1850 तक पहुंच पाया मैं। अच्छा, ये तो गड़बड़ है भाई, आपको फिर से कहना चाहिए था। क्या करिएगा। पेपर में दम नहीं है। पेपर तो इजी आ रहा है। आपका भी हुआ है? क्या बताया, आप ऑलरेडी सिलेक्टेड है भाई? हाँ, एसी में है। कब सिलेक्शन हुआ आपका? 19 बैच है। 19 बैच है। हम भी 15 बैच के हैं। कैसा हुआ आपका? बढ़िया हुआ है। तो क्या बना आपका? कीटोक 1894 है। नॉर्मल वो एग्ज़ाम प्रेशर, हाथ में सीवरिंग वगैरह होने लगती है तो वही 2-4 मिनट का इशू है। बाकी टाइपिंग कितने दिन से कर रहे थे आप? अभी 20 दिन भी नहीं हुए होंगे। क्या बात है, काफ़ी अच्छा। प्री के बाद टाइपिंग स्टार्ट हुई है। प्री के बाद टाइपिंग की है। चलिए, पैसेज किस टॉपिक पर था? पैसेज वो एक आइंस्टीन का जो E = mc², वो हिरोशिमा नागासाकी पे बम गिराया हुआ था, रूजवेल्ट ने, उस पे था। और एक वेटलैंड पे था। नहीं, सुबह वाला नहीं पूछ रहे, इस समय जो टाइपिंग कर। अच्छा, इस टाइपिंग टाइपिंग ग्लोबलाइजेशन के ऊपर था। हाँ हाँ। ज़्यादा स्पेशल कैरेक्टर थे क्या? ना, कॉमा फुल स्टॉप, मतलब नॉर्मल थे। आज तो वो भी नहीं थी, वो नंबरिंग भी नहीं थी। भी नहीं थी। बच्चे बता रहे काफ़ी इजी आया है। हाँ, टाइपिंग इजी था। मतलब हम जिस तरह सोच रहे थे कि हो ही नहीं पाएगा, वैसे तो लग रहा है हम बहुत बढ़िया करके आए हैं। चलिए, बढ़िया है भाई, कांग्रेचुलेसन आपको पहले से ही, ऑल द बेस्ट। और एक्यूरेसी क्या बन रही थी? एक्यूरेसी वो पहले तो 5% में पहले ही छोड़ के आए हूँ। 894 ही है, 1894 ही है। तो फिर मान सकते हैं 10-15% और गिरेगा ही गिरेगा। 10-15% और गिरेगा, मतलब 85 के आसपास रहेगा। किस में आता है? अच्छा, जनरल में? EWS बात तो वही हो गई लगभग। चलिए, 20% छूट है EWS वालों के लिए टाइपिंग में। बाकी ऑल द बेस्ट, थैंक यू। कैसा हुआ टाइपिंग? टाइपिंग तो ठीक नहीं गया उतना। ठीक नहीं गया? क्या दिक्कत था? दिक्कत ये था कि मतलब जो कीबोर्ड था बहुत हार्ड था। कीबोर्ड आपको हार्ड मिल गया? हमको नहीं, बहुत लड़कों के साथ ही सब चेंज क्यों नहीं करवाए? चेंज करो, सब वैसा ही था तो क्या करते। नहीं, ऐसा नहीं, बहुत सारे बच्चों का चेंज हुआ है, नॉर्मल में मिला है। तो हमको नहीं मिला, हम कोशिश अपने किया अधिकारों के लिए एक बार नहीं। वैसा ही आप पढ़ दोनों वैसा ही मिला। अच्छा, तो क्या स्टॉक बना आपका? मेरा 1399 का स्टॉक हो पाया। 1399, थोड़ा सा कम हो गया। क्यों? एक्यूरेसी लगभग क्या होगी? एक्यूरेसी वही तो आप समझिए ना कि 20 के आसपास होना चाहिए, 20 से कम होना चाहिए। 20 से? अच्छा, चलिए। कितने दिन से टाइपिंग कर रहे थे आप? टाइपिंग मात्र 22 दिन से। 22 दिन में? लेकिन अगर कीबोर्ड नॉर्मल होता तो अच्छा स्टॉक। हाँ, हो जाता, 27-28 तक चला जाता। चलिए, काफ़ी अच्छा आपने बताया, थैंक यू।